कबूतरों की मजीद वीडियो देखने के लिए हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन पर क्लिक करना ना भूलें। शुक्रिया। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دیکھیں پاکستان کا سب سے پہلا کبوتر پر کا ہائی ڈیفینیشن چینل پاکستان ریجنل ایسوسی ایشن اور میں ہوں آپ کا ہوسٹ قاسم عید آج ہم جناب موجود ہیں استاد ملک بلال صاحب کے خلیفہ خلیفہ ساجد صاحب ساجد بٹ صاحب وسن پورہ یہاں پر ہم کچھ شو کروائیں گے کچھ دیر پاکستان پجن ایسوسی ایشن فیس بک پیج پر آپ کو یہیں پر اسی پیج پر آپ کو شو کروایا جائے گا لائیو کوئی بھی کبوتر سامنے آئے گا تو ابھی آئے ویسے ایک کبوتر نیچے آیا تھا آگے تو پھر واپس اونچا ہو گیا کیمرے کی آنکھ سے اوجھل ہے بلکہ ہماری آنکھ سے بھی اوجھل ہے فی الحال بڑی اسپیڈ پہ واپس دیا ہے تو بہرحال آج آپ کو یہاں پہ شو کروایا جائے گا یہ ہے جی استاد علی یہ ہے استاد حسیب اور دونوں استاد ملک بلال صاحب کے شاگرد ہو کے استادی لی ہوئی ہے دونوں ہمارے استاد بھائی ہیں جی علی بھائی کیا پوزیشن ہے وعلیکم السلام رحمۃ اللہ ابھی اوپر ہے کبوتر پچھلی اتوار کیا پوزیشن رہی تھی اپنی پچھلی اتوار 6:40 تک کبوتر بیٹھے تھے 6 کبوتر بیٹھے تھے ساتواں نہیں بیٹھا تھا رات رہ گیا تھا اگلے دن آیا تھا سامنے نظر آ رہا تھا ہاں جی گڈ یہ پھر قسمت لیکن سامنے نظر آنا ضروری ہے اگر سامنے نظر نہیں آ رہا آپ کہتے رات رہ گیا تو وہ نہیں مانا جاتا اگر سامنے نظر آ رہا ہے پھر مانا جاتا ہے کہ ہاں جی واقعی رات رہا ہے یعنی کہ منصف نے بھی دیکھا بس یہی گیم کا حصہ ہوتا ہے کہ کبوتر کے اوپر ہمیں بڑا بھروسہ تھا اور وہ اندھیرے میں بھی بہت اچھا لگا ہوا تھا اور بہت دفعہ اندھیرے میں بیٹھتا تھا لیکن یہ پارٹ آف گیم ہے ہاں جی بالکل جو ہے وہ کبوتر جو ہے نہیں بیٹھ سکا اور اگلے دن دوپہر کو 2 بجے بیٹھا ہے وہ آ گیا یعنی کہ نہ پورا ہو گیا اس وقت یہ استاد علی صاحب بادام چکھ رہے ہیں اور آدھا آدھا بادام جو کھا جاتے ہیں بادام چکھنے میں صحت کیوں نہ بنے ماشاء اللہ آپ صحت آپ کے سامنے ان کی یہ بادام کھا کھا کے خلیفہ ساجد بٹ صاحب کے بادام کھا کھا کے انہوں نے صحت پہ ڈالی ہے یہ بادام خود بھی کھائیں گے تو ہمارا ذرا دماغ کام کرے گا نا پھر کبوتروں کے اوپر فوکس ہے استاد جی ٹھنڈے کر کے کھاؤ نہیں تو تالو تھوڑا گل جانا ہے پکا ہوئے پک جانا یہ بعد چلو ہو گئے بادام کے چکر سے کوئی بات ہے جی نہیں آپ کی صحت بتا رہی ہے آپ کے پاس موتی دل بادام ہے کام ہے کام اچھا کام ہے اوکے کام ہے جی ان کے پاس جی السلام علیکم اب منصف آئے جی جی سر کیسا شوق ہو رہا ہے جی اچھا شوق ہو رہا ہے مطمئن گڈ بھائی بھی شوق کرنے آئے ہوئے کہاں سے اچھا آپ زیب کے زور سے ہیں زیب بٹ صاحب جی خلیفہ ساجد بٹ صاحب کے بھتیجے ہیں آج آپ کو جی یہاں سے ابھی شوق کروائیں گے کچھ گھنٹے اور اس کے بعد ہم استاد ملک بلال صاحب کی طرف بھی جائیں گے اس کے علاوہ سعید صاحب استاد سعید صاحب جو کہ ٹاؤن شپ سے بلانگ کرتے ہیں وہاں پہ ان کی چھت ہے ان کی بھی چھت کی رپورٹ ہم آپ کو دے رہیں گے وہ بھی لاہور کے کپوں میں مختلف کپوں میں ان کی بھی انٹری ہے ان کی بھی رپورٹ ہم آپ کو دیں گے اس کے علاوہ جس چھت کی بھی رپورٹ ہمارے پاس آئے گی آپ کو سب چھتوں کی رپورٹ ملتی چلی جائے گی جس جس چھت کی رپورٹ ہمارے تک ہم تک پہنچے گی تو دیکھتے رہیے جی پاکستان پجن ایسوسی ایشن فیس بک پیج یوٹیوب چینل اور انسٹاگرام جن دوستوں نے ابھی تک جی کبوتر آیا نیچے آپ کو شوق کرواتے ہیں اس سے پہلے کہ شوق کروائیں آپ سے ریکویسٹ ہے کہ کائنڈلی فیس بک پیج جن دوستوں نے ابھی تک فالو نہیں کیا فالو کریں انسٹاگرام پہ بھی فالو کریں اور یوٹیوب چینل پر ہمارا چینل جو ہے وہ سبسکرائب کریں تاکہ ہم آپ کے ساتھ اور آپ ہمارے ساتھ رہیں جناب آپ کو یہ ہے نا بس ٹھیک ہے ہاں میرا یار پنکھا یہ پیچھے ہو سکتا ہے میں یہاں اگر بیٹھ جاؤں تھوڑا سا چھاؤں مل جائے گی تو مجھے نا نظر آئے گی لے جی یہ سامنے جی کبوتر آپ کے سامنے جی اسکرین پہ اس وقت کبوتر سارا پکڑ لوں نہ نہ ڈگتا نہیں میں تھک گیا تھا تمہیں پڑھاواں گا ایک دفعہ کیچ ہو جائے اس کے بعد پھر بلے بلے یہ آ گیا جی سامنے ہاں جی پھر اونچا ہو رہا ہے وہ تیری خیر نہیں جی عزیز صاحب کہہ رہے ہیں ہم نے میں نے دانا پانی ایسا کیا ہے کہ بس جی شام کو ہی بیٹھنا ہے آج کبوتروں نے یار استاد بلال صاحب نے بنایا کوئی ایسی چھوٹی بات
नहीं दिया तो आपने ना जी, देने में आप क्या आपने दिया इस तरह बुला था, ये जी कबूतर आपके सामने जी, और बड़ी स्पीड पे उधर को चला गया, ऊपर बहुत तेज हवा है, यहाँ पे भी हवा तेज है, बड़ी स्पीड पे पीछे हटाया, आप सामने आ रहा है, फिर से छत की तरफ आ रहा है, छत के ऊपर आता है, आपको शॉक करवाते हैं, हवा बहुत तेज है, उसकी परवाज बता रही है कि हवा बहुत तेज है इस वक्त। इस वक्त मौजूद है जी खलीफा साजिद बट साहब, जो कि उस्ताद मलिक बिलाल साहब के खलीफा है, हमारी पार्टी के खलीफा है, उनकी छत पे मौजूद है इस वक्त। आप देख रहे हैं बक्सर पिजन एसोसिएशन फेसबुक पेज, और आपसे फिर से रिक्वेस्ट है जिन्होंने फॉलो नहीं किया अभी तक पेज को, पेज को फॉलो करें, लाइक करें, और यूट्यूब चैनल को हमारे सब्सक्राइब करें, ताकि हम आपको सारे सीजन में शॉक करवा सकें। इंस्टाग्राम पे भी हमें फॉलो करें, आपको हर तरफ अपडेट्स जो है वो मिलती रहेगी। ये जी सामने आ गया कबूतर, ये तो नहीं ये वाला है यार, मैं भी उसका पीछा करवा रहे हूँ, मुझसे इधर आ गया, लेट के घूमते कहाँ पे, ये आ गया, ये जी कबूतर स्क्रीन भी आपके सामने इस वक्त, ये पहला कबूतर आ रहा है जी नीचे, खलीफा साजिद भट्ट साहब वसनपुरा, इनका काफी दफा हमारी चैनल पे वीडियो लग चुकी है पहले भी, जो दोस्त रेगुलर देखने वाले हैं वो बड़ी अच्छी तरह जानते हैं, इस नाम को पहचानते हैं। ये आ गया, ये जी सामने, ये पहला कबूतर इनका आ रहा है, खलीफा साजिद भट्ट साहब वसनपुरा वालों का, फट्टे लगाए हुए हैं, जरा सा कबूतर ऐसे होता है फट्टे के पीछे गए हुए, ये आ गया जी इधर, ये खट्टा रंग है अपना, हवा जो है ना हवा की वैसे ऊपर हो रहा है कभी नीचे हो रहा है भैया, दाने पानी को ना कहना हवा का ही कहना यार, हाइट हवा का चक्कर। हाँ अगर मैं इस शौक में ना रहा होता, मैंने प्रैक्टिकल कबूतरबाजी ना की होती, तो फिर शायद मैं ये कहता यार बड़ा लड़ रहा था दाना पानी। हसीब भाई पता क्या बात है, मैंने आपका दाना पानी पहली दफा देख रहा हूँ, देखते हैं आज देखेंगे फिर हम मानेंगे, हम देखे बगैर ना मानते किसी, इंशाल्लाह हम उम्मीद अच्छे की करते हैं भाई आपसे, अल्लाह पाक के घर उम्मीद अच्छे की करनी चाहिए, बल्कि यकीन करना चाहिए, उम्मीद नहीं यकीन, अल्लाह पे यकीन होना चाहिए, वो कहते हैं उम्मीद तो बंदे ते की जाती है, अल्लाह ते यकीन किया जाता है। फैसल भाई का ना बैठा के फिर बैठ नहीं जी को मतलब फिर थोड़ा सा ऊंचा जी जी माशाल्लाह देखें, दाने पानी तो चुक दिता ओनू, मैं कह रहा भैन तुम गलत मतलब लेते हो हर गल का, ठीक ही गलत कबूतर जी स्क्रीन पे आपके सामने, नीचे हो जाता है लेकिन फिर ऊंचा हो जाता है, अब खट्टा आगे आ गया है, ये आ गया, ये पहला कबूतर बिल्कुल नीचे आ चुका है, देखते हैं आप नसीब साहब की बात मानता कि नहीं मानता, फिलहाल तो वो नसीब साहब कह रहे चल,
असीद साहब उसे कह रहे हैं चल चल, चल पा रहे और वो आगे से कह रहे हैं चले नहीं चल पा रहे क्या कह रहे हैं चले वैसे असीब कबूतर जो मुझे नजर आ रहे हैं ये कबूतर कम से कम 3-4 बजे बैठने वाला कबूतर है मुझे नहीं पता मैंने पकड़ के नहीं देखा नहीं अभी नहीं बैठा बस ध्यान रखें कड़ी पे लेकिन ये 3-4 बजे का कबूतर है आपका अब आप बताएंगे इसकी फड़के क्या है पहले बैठने दे टाइम देखें उसके बाद इसकी फड़के बताएंगे ये आगे बड़ी तेज हवा चल रही है कबूतर के पर मारने बता रहे हैं कि हवा काफी तेज है लेकिन अब ऊंचा हो रहा है पहले जा रहा था ऐसे अब आ रहा है अब जा रहा है ऐसे हो रहा है तो देखते हैं बारह क्या पोजीशन रहती है तो नीचे काफ़ी इस स्टेज पे आप कबूतर के बारे में कुछ नहीं कह सकते कि बैठ जाएगा कि नहीं बैठेगा जहाँ पे आ चुका है लेकिन हमने वो भी देखे कि जाल के साथ पानी लगाते लगाते भी आसमान गए लेकिन वो दाना पानी अच्छा होता है ये हसीब साहब ने लगाया आप देखते हैं हम तो हसीब साहब का दाना पानी पहली तरह देख रहे हैं ये छत बड़ी मजेदार है जी जिस दोस्त का दिल करता है वो कहता है मैं दाना पानी लाऊंगा और साजिद खलीफा साजिद भाई साहब मना नहीं करते कहते यार तू अपना शौक पूरा कर रहा है अब देखते हैं इनका शौक खलीफा साजिद भाई को कहां तक पहुंचाता है लेकिन आपकी बात नहीं कर रहा क्यों देखिए अब अली भाई है मुंह बना के बैठे हैं जहाँ मैंने इनका नाम लिया है इसे कहते हैं चोर की दाढ़ी में तिनका और तिनका फंसाने के लिए जगह है इनके पास ये देखें यहाँ पे तिनका लग सकता है भजन बिलाल साहब का दाना पानी है लगाया किसने हसीब ने दाना पानी भी बिलाल साहब का ही है हमने तो लगाया है लगाया ना तो वो लगाने में आपने सही रखा है हाथ या नहीं रखा ये फिर तो भी बिलाल साहब के कहने पे ये पता लग जाएगा आज सारा मैं उनके बगैर चल नहीं जिस तरह उन्होंने कहना है उस तरह ये तो बड़ी अच्छी बात है बहुत अच्छी बात है क्या मतलब ये तो पकड़ा दूंगा जी कबूतर काफी हाई पकड़ गया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अभी पता कि अभी ऐसी हाइट नहीं है कि हम कहें अभी बंद करें वीडियो थोड़ा सा ऊंचा होगा हाइट पकड़ेगा परवाज़ को अपना लेवल पे लेकर आएगा अभी लेवल पे परवाज़ नहीं कर रही सामने है जी लेकिन अभी जो परवाज़ है वो तेज़ी है वहाँ की वजह से जब तक ये अपने पर स्टेबल नहीं करता कैमरा ऑन है क्योंकि ये जो पर इस वक्त मार रहा है ये इतबारी पर नहीं है मतलब पर सही मार रहा है लेकिन तेज़ मार रहा है हवा से लड़ रहा है
तो वहां से लड़ते हुए क्या पोजिशन रहती है वो देखेंगे पहले हम, फिर उसके बाद देखते क्या करना है। कबूतर वैसे काफी हाइट पकड़ चुका है, बहुत ज्यादा हाइट पकड़ ली उसने। अली भाई मोबाइल में मसरूफ, कैमरा स्कीम में एक्चुअली ना कमेंट पढ़ा नहीं जा रहा, आपका कमेंट सामने किसी भाई ने किया है, लेकिन स्कीम जो है ना वो लाइट बहुत तेज़ है इस वक्त, धूप की सूरज की लाइट काफ़ी तेज़ है जिसकी वजह से बिल्कुल भी नहीं समझ आ रहा हूँ बच्चे, पर आपको बाद में हम ज़रूर चेक करेंगे कमेंट्स और उनका जवाब भी दिया जाएगा। फिलहाल के लिए माजरत, एक कमेंट आया हुआ लेकिन वो क्या ये पकड़ी का कैमरा मैं है ना, थोड़ा अच्छी तरह साफ कर दूँ शायद पड़ा जाएगा। दो तीन आए हुए हैं, वही क्या कह रहे हैं, कह रहे दो तीन आए हुए हैं, दो तीन आए हुए हैं। हाँ कैमरे में आए होंगे ना कबूतर, हाँ वो फैसल का भी तो आया हुआ था, वो भी आया हुआ ना कैमरे के अंदर, बैठ गए। असल में मेरी आवाज ना घूम गई है परसों की, गया हूँ बाजार में पता नहीं किस शॉप पे रह गई है वो, ये देखें ये फैसल भाई का बैठ गया, जो दो तीन आए हुए थे उनमें से ये एक बैठ गया। फैसल साहब का बैठ चुका है जी, दो कबूतर सामने थे, फैसल साहब का था एक, साजिद भट्ट साहब का था। फैसल साहब का कबूतर बैठ चुका है और साजिद भट्ट साहब के सामने ही है कबूतर, ये जनाब आपके सामने स्क्रीन पे ये कबूतर है जी साजिद भट्ट साहब का। फिर थोड़ा सा नीचे आया और कैमरे में आ चुका है, बिल्कुल छत के ऊपर गोल है, आगे हो जाऊं अभी आता है छत पे तो ये फिर दिखाते हैं आपको साइड पे हुआ है। जितनी देर में कबूतर साइड पे होके वापस आता है, आज जल्दी जल्दी जिन दोस्तों ने फॉलो नहीं किया फेसबुक पेज को फॉलो करें, इंस्टाग्राम पे भी फॉलो करें और यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि हम सब्सक्राइबर देख के खुश हो और मजीद शौक आपको करवाते रहें। सारे सीजन में हमारी कोशिश होगी कि हम आपको शौक करवाते रहें। आप दोस्तों का बहुत बहुत शुक्रिया, व्यूअरशिप बहुत अच्छी जा रही है, हमारी सोच से ज़्यादा अच्छी है फेसबुक पेज पर, इसलिए हम अपने देखने वालों का बहुत बहुत शुक्रिया अदा करते हैं। अल्लाह अज़्ज़ वजल के बाद अल्लाह अज़्ज़ वजल की मेहरबानी है, बड़ा करम है और आप दोस्तों का साथ है, इसी तरह साथ रहा अल्लाह पाक का, अल्लाह पाक की रहमत रही और आप दोस्तों का साथ रहा तो इंशाल्लाह ताला अज़्ज़ वजल हम कोई भी सीज़न मिस नहीं करेंगे, हार्ड तक आपको शौक करवाया जाएगा तुम लोग जितने भी शौक होंगे। कबूतर फिर नीचे आया हुआ जी, क्या पोजीशन रहती है, तो हवा से लड़ते हुए कबूतर कुछ भी हो सकता है, इसलिए आप हसीब साहब फिक्स नहीं कह सकते। हवा से लड़ना बड़ी बात रही होती है, हर कबूतर नहीं लड़ता हवा में, कई कबूतर रहते हैं वहां में लंबा चल जाते हैं, बैठते नहीं घर छत ही नहीं छोड़ छत के ऊपर ही नहीं आते, कई होते हैं सुबह सुबह बैठते हैं हवा से, हवा पे कई कबूतर नहीं उठते, लेकिन हवा में हमेशा वही कबूतर होता है जो पूरा बना होता है, तो ये बड़ी बात है कि मतलब बड़ा अच्छा लड़ रहा है हवा में। आइए किस वक्त का निकला हुआ, कितने बजे का निकला हुआ जी, जब मेरे सामने निकला उसी वक्त निकला,
उससे पहले निकला तो आधा घंटा तो पौना घंटा तो मुझे हो गया आए घंटा डेढ़ हवा इस हवा में घंटा डेढ़ लड़ना बहुत बड़ी बात है। ये हल्की हवा नहीं ठीक ठाक तेज हवा है। हाँ जी ये समझे कि इस हवा में एक घंटा उड़ना जो है ना वो नॉर्मल मौसम में तकरीबन 4 से 5 घंटे बनते हैं। इतना जोर कबूतर के ये ऊँटों पर लग जाता है। इसी तरह ही है जिस तरह आप सीढ़ियाँ चढ़े या पैदल सीधा चल रहे हो आप नॉर्मल चले और सीढ़ियाँ चढ़े तो आप देख लेगा आप कितना सांस चढ़ता है कितना फर्क आता है। सेम एज इट इज़ हवा में लड़ना लड़के उड़ना और साफ मौसम में उड़ना वो इतना फर्क रखता है। जब हम गेम करते तो हमें सीढ़ियों की जो ट्रेनिंग होती थी ना हमारी एथलेटिक्स में वो महीने में एक दफ़ा होती। लेकिन कबूतर बिल्कुल नीचे आया हुआ है उसी तरह फिर से बहुत नीचे आ गया। पहले भी यहाँ पे आ गया था अब देखते हैं अब क्या पोजीशन रहती है। पहले भी कह रहे थे घड़ी देखो इतना नीचे आ चुका था अब बैठ रहा है बिल्कुल घड़ी पे जाना तेरी का कैमरा नीचे कर लेना कोई भाई इतराज ना करे। नहीं नहीं बेहतर होता ना जी नहीं, नहीं, कोई बात। फिर भी बेहतर है एहतियात अच्छी है। वैसे तो हम बिल्कुल कॉर्नर बैठे हैं साइड पे बैठे हुए हैं छा छप्पर के नीचे लेकिन फिर भी एहतियात करनी बेहतर है। आपका नाम क्या है? अली अदर भाई मैं ये भी नहीं चाहता कि आपको कोई आप पे कल को कोई उंगली उठाए हमारी वजह से बस मेरे कबूतरबाजी बड़ी एहतियात करनी पड़ती है इसलिए मैं साइड पे हूँ क्योंकि कबूतर किसी को ये ना कहे वो आगे बैठ वीडियो बना रहा था कबूतर नीचे आके ऊंचा हो जाता था तो वो किसी किस्म का ब्लेम नहीं आना चाहिए। वो ब्लेम आएगा आप पे कि जी तू मुझसे बैठा था तू की कर रहा था बस मेरे तो इसलिए बेहतर है कि भाई एहतियात की जाए। नहीं कबूतर फिर से थोड़ा सा ऊंचा हुआ है उसी तरह सेम एज इट इज़ वही हरकत की है इसने घड़ी देखते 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 फिर ऊंचा हो गया फिर लेकिन ज़्यादा ऊंचा नहीं है नीचे ही फिर रहा है अभी। हवा से बड़ा ज़बरदस्त लड़ रहा है इस वक्त मे भी ये किसी का बिठा के बैठे कोई लड़ाई हो रही हो इस वक्त कोई मुकद्दर लड़ रहे हो और यार वहाँ पे बड़ा मज़ा आता है वहाँ क्या कबूतर निकलता है कैमरा कटना यार चक्कर मैं उस्ताद जी मैं क्या जो मैं कैमरा करना कैमरा ऑन करना कबूतर उच्चा जाता है कि चक्कर है अलग ही हम नीचे वाली मंजिल बैठे होते हैं ऊपर ये भी नहीं कह सकते आगे जी ऊपर बैठे हैं हम नीचे वाली मंजिल बैठ के करा देते हैं और बड़े अच्छा उनका माहौल है मतलब छाँव बड़ी ज़बरदस्त है वहाँ पे ना यहाँ पे भी आपने ये जो बंदोबस्त किया ना जितना कह दिया बहुत ही अच्छा किया है बड़ा क्लियर नज़र आ रहा है धूप के अंदर हमें स्क्रीन नज़र नहीं आ रही होती जिसमें जिसकी वजह से कबूतर को कैच करना हमारे लिए सामने होता कबूतर अच्छा बाद में वीडियो देखो वीडियो में आ रहा होता कबूतर हमें नज़र नहीं आ रहा होता क्योंकि स्क्रीन क्लियर नहीं होती हमें। नहीं कबूतर फिर थोड़ा सा ऊंचा हो गया लेकिन अभी सामने ही है थोड़ा सा लंबा फिर रहा है हवा की वजह से इस तरफ हुआ मेरा ख्याल अभी फिर सामने आता है फिर आपको शौक करवाते हैं। फिर से आप दोस्तों से रिक्वेस्ट है जो नए आने वाले हैं काइंडली हमारे फेसबुक पेज और इंस्टाग्राम पे हमें फॉलो करें और यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि हम आपको हर सीज़न का शौक करवा सकें इस चैनल का। ये सामने ही है कबूतर इस वक्त कैमरे में आपके सामने पहले से काफ़ी हाइट पकड़ ली है इसने लेकिन अभी ज़्यादा हाइट पे नहीं गया और हवा में जिस तरह वो लड़ रहा है मुझे लगता है कि यहाँ पर इसने घूमते रहना है कभी नीचे आ गया कभी ऊपर चला गया अब बैठता किस वक्त वो उसकी मर्ज़ी है तो कबूतर के अंदर क्या चल रही है पोजीशन उसकी ये हम नहीं जानते। अल्लाह का शुक्र है कि नेट भी यहाँ पे इस इलाके में बड़ा अच्छा आ रहा है बहुत अच्छा नेट आ रहा है यहाँ पर वहाँ पे ना कबूतर ब्लर आ रहा होता है कैमरे में
बाद में वीडियो हमने देखी है ना, चेक किया तो कैमरे में आ रहा है लेकिन ब्लर आ रहा होता है इतनी हाई, इससे थोड़ी सी हाइट पकड़ लेना कबूतर तो ब्लर होने लग जाता है, वो कन्फर्म हो जाता है कि यहाँ पे नेट जो है कमज़ोर है। तो फिर थोड़ा सा नीचे हुआ जी, देखते हैं क्या पोजीशन रहती है। नहीं आने वाले को फिर से बताते चलें जी, इस वक्त मौजूद हैं उस्ताद मलिक बिलाल साहब के खलीफा खलीफा साजिद बट वसनपुरे वाले, उनकी छत पर। दूसरा इस बार इनका भी उड़ रहा है, पिछला इस बार भी इन्होंने आया लेकिन हमें क्योंकि नहीं पता चला इसलिए हम यहाँ नहीं आए, हम डायरेक्टली उधर ही चले गए उस्ताद साहब की छत पर। तो यहाँ पर आपको दो तीन घंटे हम शॉक करवाएंगे, उसके अंदर जितने भी कबूतर आ गए वो आपको शॉक करवाया जाएगा। ये आ गया नीचे जी, तफसील बाद में बताते हैं। इधर असीफ इस साइड पे, हाँ ये आ गया। यार ये कबूतर ना असीफ का बिल्कुल ऐसे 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 कर रहा है, असीफ कभी ऐसे ऐसे होने लगता फिर ऐसे रिलैक्स हो जाता है, क्यों असीफ ऐसे हो रहा है ना, दिल के तार मिलेगा उसके पास। हाँ दिल के तार बजे बार बार है जी। ये है जी कबूतर सामने, थोड़ा सा ऊंचा हुआ है, मामूली सा बिल्कुल फट्टी के ऊपर आके थोड़ा सा ऊंचा हो जाता है, फिर कभी ज्यादा ऊंचा चल जाता है। बल बड़ा अच्छा लड़ रहा है इस वक्त हवा में, बहुत अच्छी लड़ाई कर रहा है, बहुत अच्छी प्रवास कर रहा है। असीफ साहब आपका दाना पानी पास हो गया, थैंक यू। उस्ताद साहब को कह के तो आपका क्या कहते हैं रैंक बढ़वा देते हैं, एक वो स्टार लगवा रहे हैं। हाँ लगवाना कहाँ है यार, मैंने पूछा है कहाँ लगवाना है, कंधे पे लगवाना है या कैप के ऊपर लगवाना है, कहाँ लगवाना है आप कितने लगवाते हो स्टार? भैया मैं तो कंधे पे लगाऊंगा, शोल्डर पे ही देखो। देखो टाइम ये आ गया जी, टाइम देखो, बैठ गया, बैठ गया, नहीं बैठा पर हो गया, परे को चला गया, फिर इधर से ही आएगा, इस साइड से आएगा, फिर उधर चल जाता। आता है फिर थोड़ा सा ऊंचा होता है, लेकिन मुझे लगता है कि बैठने की यही प्रोग्राम है इसका। क्यों जी अली भाई बैठेगा, क्यों ऊंचा होगा, हाँ प्रोग्राम वैसे उसका बैठने का है, लेकिन फड़के आपने देखी है, आपको पता कि ये क्या करता है परवाज में, क्या हरकतें करता है, हवा उठा देती है। अब वैसे स्टेबल पर मार रहा है, बड़े स्टेबल पर मार रहा है, अब सही स्टेबल पर मार रहा है इस वक्त कबूतर, अब देखते हैं कि क्या करता है। अब अगर ऊंचा हो गया तो ये हाइट पकड़ जाएगा, क्योंकि अब ये पर है इसका सही पर, मज़ेदार पर मार रहा है, और ये अब ऊंचा ही होगा जो नजर आ रहा है, बहुत स्टेबल पर होगा, लेकिन पर छोड़ रहा है, छुटा कर नहीं सानू पर छड़ देता यार अली भाई, लेकिन बड़े अच्छे पर मार रहा था अभी ना, बहुत स्टेबल पर मार रहा था। बहरहाल अब इसका जो मूड, अगर इसका बैठने का मूड है तो अब ये नॉर्मल पर मार रहा है, इसका मतलब कि हवा थोड़ी सी हल्की हुई है, और अगर ऊंचा होना तो फिर ऊंचा हो जाएगा, देखते हैं। आपको जी इस वक्त शॉक करवाया जा रहा है उसका खलीफा उस्ताद मलिक बिलाल साहब के खलीफा खलीफा साजिद भट साहब वसंतपुरा वाले, इनकी छत पर दूसरा इतवार उड़ा है इनकी छत से, और अली भाई कह रहे हैं ऊंचा हो जाएगा क्योंकि फड़के ही ना देखी हैं, इसलिए ये बेहतर समझते हैं हम इसको इस बात पे
इन्हें ये नहीं कहते कि जी ऐसा नहीं होगा वैसा होगा, क्योंकि बेहतर यही समझते हैं जिसने फड़क ली होती है, फड़के लिए होती है उसे ऊँचा हो गया, जिसने फड़के लिए होती है उसे ज़्यादा पता होता है। ये आ रही है, ये आ गई, ये आ रही, काफ़ी हाइक होता है लेकिन अभी शाम नहीं है। चीले पकड़ लिए, किधर आ गई, आ गया, ये है जी कबूतर, उधर चला गया। खलीफा साजिद बरसों का जी पहला कबूतर सामने है जी, जो कि तकरीबन एक घंटे से तकरीबन यहाँ पर फिर रहा है, कभी नीचे आ जाता है कभी ऊंचा चल जाता है। अभी बिल्कुल बैठते बैठते फिर ऊंचा हो गया है जी। कौन सा, अच्छा ड्राइविंग या पिस्टल का? वो हमारा एक लाइसेंस ऊपर है। अच्छा, वो ड्राइविंग लाइसेंस है, पिस्टल लाइसेंस है। ये है दो और निकले हैं। चले जी, ले जी कबूतर काफ़ी हाइट पकड़ गया है और दो कबूतर और निकल आए, अगर वो इसके साथ जुड़ गए तो ये अब इस बड़े स्टेबल पर मार रहा है और चांस यही है कि ये हाइट और पकड़ेगा भी। इसके पर जो है बहुत स्टेबल है इस वक्त और हाइट पकड़ने की चांस नजर आ रहे हैं फिलहाल। अब क्या जी राजीन, अभी सामने आता है, नीचे आता है, सामने तो है लेकिन काफ़ी हाइट पकड़ चुका है और पर जिस तरह मार रहा है इसके और मजीद हाइट पकड़ने के चांस ही नज़र आ रहे हैं हमें। बहर हवा तेज़ है, हो कुछ भी सकता है, अगर नीचे आया तो हम दोबारा से लाइव आएंगे और आपको शौक दिखाएंगे। इस वक्त मौजूद है खलीफा साजिद भट्ट साहब, जो कि उस्ताद मलिक बिलाल साहब के खलीफा है। इनका भी दूसरा इतवार उड़ा है और पिछली इतवार इनका 6:48 पर चढ़ा कबूतर बैठा है, सातवां जो था वो रात रह के दूसरे दिन आ गया लेकिन टाइम में नहीं आ सका। तो कोई पोजीशन नहीं लगी किसी कपने के लिए पिछले बात नहीं लग सकती। आजकल तो माशाल्लाह हर बंदे के साथ में के बाद बैठ रहे हैं। तो बहरहाल इस वक्त आपको बताते चले, सईद साहब जो कि हमारे चैनल पे पहले 2-3 दफ़ा आ चुके हैं, सईद साहब टाउनशिप वाले, उनका एक कबूतर बैठा है 11:45 के 12:00 से 12 बजे के अंदर टाइम आया था वो मैंने देखा लेकिन मेरे जहन में नहीं है, लेकिन 11:46 था शायद 11:30 से 12 के अंदर अंदर कहीं बैठा है। तो उसके बाद अभी तक उनका कोई पर्चा नहीं आया क्योंकि उन्होंने कहा था कि मैं जैसे जैसे मेरा कबूतर बैठे जाएंगे मैं आपको पर्चा सेंड करता चला जाऊंगा। तो अगली वीडियो में जनाब दोबारा मिलते हैं, कबूतर काफ़ी हाइट पकड़ चुका है, जैसे ही कैमरे की रेंज में आता है हम दोबारा से लाइव आएंगे। फेसबुक पेज पर साथ ही रहेगा, जाइएगा कहीं नहीं, आज आपको यहाँ पर शौक करवाएंगे इस छत का और उसके बाद हम तकरीबन 3:30 बजे हम जो है उस आद मलिक बिलाल साहब की तरफ चल जाएंगे और वहाँ पर उनकी छत का भी आपको शौक करवाया जाएगा। दोबारा से आपसे रिक्वेस्ट है काइंडली फेसबुक और इंस्टाग्राम पर हमें फॉलो करें, यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें, इसके अलावा ट्विटर पर भी आपको पाकिस्तान पिजन एसोसिएशन का पेज मिलेगा, अगर आपका दिल माने तो वहाँ पर भी हमें फॉलो करें। तो बाद से अस्सलाम वालेकुम सब दोस्तों को, कबूतर नीचे आ चुका है फिर से, बड़ी स्पीड पे आया नीचे और फिर से हम लाइव आ गए हैं। इस वक्त मौजूद है खलीफा साजिद भट्ट साहब बसंतपुरा और यहाँ पर आपको शौक करवाया जा रहा है। ये आ गए जी बिल्कुल नीचे नीचे है, बिल्कुल इस वक्त छत के साथ लगा हुआ है। पीछे हटा ही आ गया, ये आ गया, बैठते बैठते पीछे को डर चंप लगाता है, डाई लगा देता है ना अली भाई, टाइम देखो अब बैठ, एक बज के सात मिनट कितने सेकंड पे, सेकंड कितने हैं? फ्रेश कबूतर है यार बिल्कुल। उस्ताद असीम भाई
آپ کے لئے کام کیا اس نے فریش ہی بہ گیا ہٹ رہا می ہے ڈر کا برا نہیں بنانا آپ نے منا بھی لیں گے کوئی بات نہیں چھوٹے بھائی ہیں آپ فرق کوئی نہیں پہنتا یہ جناب پہلا کتنا ہاں بہت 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 اچھا لڑا ہے سوا گھنٹہ ڈیڑھ گھنٹے سے لڑ گیا لڑ کے بیٹھ گیا ایک گھنٹہ ایک بجے سے ساتھ میں لڑ 30 سیکنڈ دکھائیں یہ جی پہلا کبوتر بیٹھا جی لٹ لو موجاں استاد شاہد مغل انہوں نے کب کروایا استاد ملک بلال پارٹی استاد شاہد مغل صاحب اور عمران پینٹ والے پہلا انعام ہے جی 25,000 روپے دوسرا انعام ہے 15,000 تیسرا انعام 10,000 بہادر کبوتر 5,000 بہادر بچہ 5,000 اور تاریخ 30/4/23 حد اڑان 7:30 تک ان کا ٹائم ہے 5:30 پہ صبح اڑائے گئے ہیں اور 1:07:30 پر پہلا کبوتر خلیفہ ساجد بٹ صاحب کا بہت اچھی پرواز بہت اچھا رزلٹ دیکھتے ہیں باقی کوئی سامنے آیا ہوا جی فی الحال کوئی نہیں جیسی کبوتر سامنے آتے ہیں کوئی اور ہم ان شاء اللہ اپروکسیمیٹلی 3 بجے تک یہاں پہ ہیں 3 بجے تک آپ کو خلیفہ ساجد بٹ صاحب کا کبوتر کا شوق کروائیں گے ان کے کبوتر جو جو سامنے آئیں گے وہ آپ کو دکھائیں گے آپ اسے پہلے جلدی سے فیس بک اور انسٹاگرام پہ فالو کریں ہماری پاکستان پیجن ایسوسیشن چینل کو اور یوٹیوب چینل کو جو ہے وہ سبسکرائب لازمی کریں آپ سب کا بہت بہت شکریہ اپنا بہت سا خیال رکھیے گا جیسے کبوتر سامنے آتے ہیں ہم دوبارہ سے لائیو آتے ہیں فی الحال کے لیے اپنے ہوسٹ قاسم کو اجازت دیجیے اللہ حافظ سے یہ جی پہلا کبوتر ایک بھائی کے 7:30 دوبارہ سے جی السلام علیکم سب دوستوں کو اس وقت موجود ہے خلیفہ ساجد بٹ صاحب کی چھت پر اور یہاں پہ دوسرا کبوتر سامنے آیا ہوا ہے پہلے کبوتر کا آپ کو شوق کروا چکے ہیں 1:07:30 پہ بیٹھا اور دوسرا کبوتر سامنے آ چکا ہے جیسے ابھی چھت پہ آتا ہے آپ کو دکھاتے ہیں آپ اتنی دیر میں جنہوں نے فالو نہیں کیا چینل کو اپنا یہ فیس بک پیج کو فالو کریں انسٹاگرام پہ بھی فالو کریں اور یوٹیوب چینل کو اتنی دیر میں سبسکرائب کریں جب تک کبوتر سامنے آتا ہے کدھر گئے اچھا ہے سیٹ پہ یہ آ گیا جی یہ جی کبوتر اسکرین پہ آپ کے سامنے یہ دوسرا کبوتر آ رہا ہے خلیفہ ساجد بٹ صاحب کا پھر پیچھے کو گیا سامنے آتا ہے آپ کو دکھاتے ہیں بٹ صاحب جلدی سے کلی شلی کر کے آئے پھر آپ کو بیچ میں لے کر آئیں بٹ صاحب نے تربوز کھا کھا کے منہ آج کل کھلایا ہوا ہے کبوتر اس سائڈ پہ ہوا ہے یہ سامنے ہے سورج کے اندر اڑے بالکل اور سورج کے اندر اڑنے کا مقصد یہ ہوتا ہے کبوتر اونچا ہوگا لیکن ہوا کیونکہ تیز چل رہی ہے صبح سے اس لیے کچھ کہہ نہیں سکتے یہ سامنے کبوتر ہے آپ کے سامنے اس وقت وہ بسم اللہ بچ گیا یا پھٹ گیا سر کے پھر تو پہ گئی گل تربوز منصف صاحب کا تربوز پھٹتے پھٹتے بچ گیا بڑی زور سے انہوں نے کبوتر دیکھنے کے چکر میں ایک دم ساری ترکی اور کافی زور سے لگ گئی اللہ تعالیٰ رحم کرے کیا چوٹ تو نہیں لگی یہ کبوتر جی سامنے یہ پھر رہا ہے یہ کبوتر سورج کے بالکل اندر پھر رہا ہے سیلے بھی آ گئی ہیں یہ کبوتر آپ کے سامنے اسکرین پہ یہ دوسرا کبوتر آ رہا ہے جی خلیفہ ساجد بٹ صاحب کا اونچا ہو گیا اب نئے آنے والے دوستوں کو پھر سے بتاتے چلیں اس وقت ہم استاد ملک بلال صاحب کے خلیفہ خلیفہ ساجد بٹ صاحب اور وسنت پورہ یہاں پہ موجود ہیں ان کا شوق آپ کو دکھایا جا رہا ہے دوسرا اتوار ان کا اڑ رہا ہے پہلے بھی ایک اتوار اڑ چکا ہے ان کا کبوتر نیچے آ کے اونچا ہو گیا سلا رہا ہے کبوتر یہی ہے پھر سورج کے بالکل اندر پھر رہا اور میں نے آپ کو کہا تھا کہ یہ اونچا ہوئے گا پہلے سے اونچا ہو گیا ہے لیکن ہوا تیز ہے کچھ کہہ نہیں سکتے اس لیے کیمرہ ہم آن ہی رکھیں گے
अगर तो ज्यादा हाइट पकड़ गया फिर हम दोबारा से लाइव आ जाएंगे जब ये नीचे आएगा, और अगर नीचे आ गए तो आपको शौक तो हम करवा ही रहे हैं। बिल्कुल यहाँ पे उड़ा है सूरज के बीच में ये आया जी, ये फिर रहा है। और ये इस वक्त बहुत अच्छा प्लेयर आके बैठा है छत पे, आप देख सकते हैं, पर बड़ा परवाजी प्लेयर, बड़े अच्छे बच्चे उड़ाने वाला, और एक ने जम लगा दी और खुदकुशी कर ली इन्होंने। बंदा पूछे जी खुदकुशी करने के लिए कर ले भाई, नहीं जी कबूतर ऊंचा हो रहा है और तेज फिर रहा है, कुछ कह नहीं सकते क्या पोजीशन रहती है कबूतर की, लेकिन इंसान नहीं है, सूरज के बीच में उड़ रहा है इस वक्त और वहां पे ही उड़ता जा रहा है, थोड़ा सा साइड पे होता है फिर सूरज की तरफ चल जाता है, ये फिर आ रहा है फिर सूरज की तरफ ही आ रहा है, छत के छत से थोड़ा सा हटा हुआ है, लेकिन इसे आप छत के ऊपर ही कह सकते हैं, ये आगे छत पे पर ताले मार रहा है, देखते हैं बारह क्या पोजीशन रहती है। फिर उधर की तरफ चला गया, कबूतर ऊंचा हो चुका है और फिर मजीद अभी तक मुंह उठाया हुआ उसने, एक ही जगह पे स्टिल, एक ही उसने चक्कर पकड़ा हुआ, ताल मारता है लेकिन कबूतर ताल मारने ताल में भी ऊंचा हो रहा है, नीचे नहीं आ रहा। ये सामने है तो काफी हाइट पकड़ लिया, बहर अभी हम कैमरा ऑन ही है, अगर नीचे आता है थोड़ा तो आपको शॉक करवाते हैं। ये सामने जी कबूतर बड़े अच्छे पर मार रहा है कबूतर, सब स्क्रीन पे आपके सामने, फिर इस साइड पे आ गए, पीछे हट गए, असल में छत के ऊपर नहीं उड़ा यार ये कुर्सी आगे करना, यहाँ से जरा मेरा ख्याल हम कैमरे में ला सकते हैं कबूतर को, वही तेरी खैर, हाँ आ तो जाएगा लेकिन आँख में धूप पड़ रही है सीधी, ज्यादा इधर हो जाते हैं। इस साइड पे गया अभी आता है तो आपको दिखाते हैं जी, इस साइड पे आ गया, ये जी कबूतर सामने, ये दूसरा कबूतर आ रहा है साजिद खलीफा साजिद व्हाट्सएप का, फिर पीछे आ गया यार, ये बड़ी ऐसे बुरी बात है, मैं इस साइड पे आया तो इधर उड़ने लग गया,
जी आपके सामने कैमरे में, अब उस साइड भी जाना पड़ेगा, चले उठे अब इधर उड़ने लगे, इधर से क्लियर नजर आएगा। ये वाला है ना सामने, वो ये जो आ रहा है, ये नहीं लग रहा, वो सला रहा था, बड़ा खोती का बच्चा यार भाई, इधर आता उधर चल जाता है, उधर आता उधर चल जाता, इस साइड पे आता भाई बताएगा। ये चाहता जी खलीफा साजिद भट्ट साहब, उस्ताद मलिक बिलाल साहब के खलीफा साजिद भट्ट साहब बसंतपुरा से। हाँ जी जी हाँ, कबूतर थका कोई भी नहीं हुआ, जो पहले आया वो भी फ्रेश है और ये भी फ्रेश फिर रहा है, और जबकि हवा बहुत तेज है, सुबह बारिश भी हुई है, जब छट्टा भी लगा जब उड़ाए गए हैं, लेकिन बहरहाल बड़े अच्छे रिजल्ट दे रहे हैं कबूतर। ये चाहता जी वसंतपुरा लाहौर, शाहबाग के इलाके में आती है ना वसंतपुरा, मिसरी शाह, सॉरी मिसरी शाह का इलाका है, शाहबाग भी साथ ही है, मिसरी शाह भी साथ ही है। फैसल का जी ये कबूतर सामने, मैं उस तरफ बैठता हूँ इधर उड़ने लग जाता है, मैं इस तरफ बैठता हूँ उधर उड़ने लग जाता है, ये तो समझ नहीं आ रही कबूतर कर क्या रहा है मेरा कैमरा में नहीं आना चाह रहा ले जी, तीन कबूतर ऊपर से और निकल आए हैं, देखते हैं वो किसके हैं, नीचे आते हैं तो ये सामने कर रहा है। चेंज द सीट ट्राई करें, देखते हैं अगर अब इधर इधर से उतर गया था, मैं गुलेल थले गुलेल ना बटा मार के लाने ले जी ये सामने। ये जी कबूतर स्क्रीन पे आपके सामने, हाँ जी भट्ट साहब सनाउल्ला सनाउल्ला कराओ कराओ, ये साजिद भट्ट साहब है, भाई है मेरे समझ ले, तो भाइयों से भाइयों भाइयों से भी जिस तरह मेरा सगा भाई है उसी तरह ही है, मुझे शिकायत नहीं आनी चाहिए बस, ठीक है चल ओके। नहीं जी स्कीम के कबूतर आपके सामने है जी, नेट ऑफ कर दें क्योंकि ना ये दोनों का ना फिर दोनों पे बैल होने लग जाती है, एक ही नेट हो ना दोनों का बैल उस पर आती है तो वो भी पकड़ लेता है, तो वहीं रख दीजिएगा फिर ये है। नहीं नहीं खलीफा साजिद भट्ट साहब का दूसरा कबूतर सबका मौजूद है वसंतपुरा का, वसंतपुरा मिसरी शाह के इलाके में, और फुल आबादी वाली छत है, ये नहीं कि जी साइड पे छत है, खुला इलाका है, ऐसा कुछ नहीं है, फुल आबादी वाली छत है, और साथ साथ छतें बहुत सारी हैं, आप देख सकते हैं कितनी छतें यहाँ पे मौजूद हैं, और ये बिल्कुल साथ साथ छतें लगी हुई हैं, एक दो हर दूसरे घर में यहाँ पे कबूतर रखे हुए हैं, और गढ़ में कबूतरबाजी कर रहे हैं, बड़े अच्छे परफॉर्मेंस आ रही है फिलहाल तो,
پہلے بھی پچھلے گزشتہ سالوں میں بھی انہوں نے بہت اچھی پرفارمنس دکھائی ہے کبوتر بازی میں. آپ دیکھ سکتے ہیں ساتھ ساتھ چھتے ہیں. یہ فیصل صاحب کی چھت ہے جی. یہ جی استاد فیصل, یہ والی. اچھا یہ والی, یہ ہے جی استاد فیصل صاحب جو کہ سخی پارٹی سے تعلق ہے ان کا. یہ ان کی چھت ہے یہ جہاں پہ اڈا لگا ہوا ہے, اور ان کے کبوتر بھی اوپر سے ساتھ ساتھ آ رہے ہیں. ایک ان کے کتنے بیٹھ چکے ہیں جی؟ تین بیٹھ چکے ہیں. اور ساجد ورسا کا بیٹھا جی پہلا, دوسرا یہ سامنے آپ کے. یہ جی دوسرا کبوتر ساجد, خلیفہ ساجد بٹ صاحب کا اسکرین. پھر اس طرف کے چکر لینے لگے. صاحب تکلیف کرنی پڑے گی آپ کو. اب تو میں نا نیچے آ گیا, مجھے لگتا ہے کہ بیٹھنے کا پروگرام ہے اس کا جو پر مار رہا ہے. بہتر ہے کہ اس سائڈ پہ آ جائیں, ابھی سائڈ بھی لگانے ہیں. اچھا لے جی یہ لسنس نام ہے جی اس کبوتر کا. اور استاد علی صاحب کا کہنا ہے کہ اس کا بھی پروگرام نہیں ہے بیٹھنے کا, وہ بہتر سمجھتے ہیں کیونکہ پھڑکے انہوں نے لینی ہے, اس لیے ہم اس میں بالکل بھی بحث نہیں کریں گے. کیونکہ جو پھڑکے لے رہا ہوتا ہے اسے زیادہ پتہ ہوتا ہے کہ کون سا کبوتر کس طرح اڑتا ہے. بہت ہی ویسے آہو کبوتر ہے یہ. میں اس سائڈ پہ آتا ہوں تو اس سائڈ پہ اڑنا شروع کر دیتا ہے, میں اس دوسری کرسی پہ جاتا ہوں تو دوسرے اس سائڈ پہ اپنی سائڈ چینج کر لیتا ہے. پتہ نہیں کیمرے میں نہیں آنا چاہ رہا کیا چکر ہے. ہاں وہی میں کہہ رہا ہوں, ادھر اڑنا شروع کر دیا. آ جا یار. نہیں یہاں اونچا ہو رہا ہے, نہیں یہ ہے یار بوری ہے. رنگ لگا اس کا بھی, اسی لیے وہ لگ رہا تھا. ابھی آتا ہے جی ادھر تو آپ کو دکھاتے ہیں. ایک یہ کبوتر سامنے آیا جی, یہ تو آ گیا. لیکن یہ دیکھیں اوپر بھی دیکھیں کبوتر آیا, اوپر بھی وہ کبوتر تو نکلے ہیں بھائی سامنے. اب بیٹھے اوپر بھائی کبوتر دو تین نکلے ہیں بھائی. یہ آ گیا جی کبوتر, لیکن آدھا چکر کیمرے میں آتا ہے آدھا چکر سائڈ میں آتا ہے. یہ کبوتر بھی انہیں کا جی, دیکھیں ذرا گلابی رنگ لگ رہا ہے. دیکھیں جی چکر ہے وہ اوپر والا. گلابی رنگ لگا. اچھا آپ کا کھٹا رنگ ہے, سوری. آدھا چکر آ رہا ہے بیچ میں کیمرے کی, اور آدھا چکر وہ کیمرے سے باہر ہو جاتا ہے. کافی نیچے آ چکے کبوتر. یہ جی خلیفہ ساجد بٹ صاحب جو کہ استاد ملک بلال صاحب کا خلیفہ ہے, ہماری پارٹی کا خلیفہ ہے, ان کا دوسرا کبوتر نیچے آ رہا ہے. کافی نیچے آ چکا ہے, دیکھتے ہیں کیا کرتا ہے. کاکا دو ٹپاتا ہے یا کاکا دو نہیں ٹپاتا, اپنے کمنٹس میں بتائیں جی. آپ بھی بتائیں جی اس کی پرواز دے کے کہ یہ کاکا دو ٹپائے گا یا دو سے پہلے بیٹھے گا. کمنٹس میں ہمیں اپنے تجربے کا اظہار کریں. تیری خیر کا کام. کیمرے سے پتہ نہیں کیوں بھاگتا ہے, چالو ہے پتہ نہیں کیمرے سے. اسلامی مذہب سے لگتا تعلق رکھتا ہے. وہ کہتا نہیں تصویر نہیں لانی, میں نہیں کیمرے چاہتا. اونچا ہو گیا, اونچا ہوتا تو پھر ادھر کا چکر لیتا ہے, جب نیچے آتا ہے تب ادھر کا چکر لیتا ہے. اب ہاف چکر لے رہا ہے ادھر کا.
नहीं जी, इस वक्त क्या रिपोर्ट है? रिपोर्ट भाई जान ये है कि दूसरा परिंदा आ रहा है इनका, खलीफा साजिद बट साहब वसंतपुरा यहाँ पे इस वक्त मौजूद है। हम दूसरा कबूतर आ रहा है, 3 बजे के बाद हम जाएंगे उस्ताद मलिक बिलाल साहब की तरफ, उनका भी शौक आपको दिखाएंगे। और जो उनके हरीफ इस वक्त जो उनकी लगी हुई है मतवारों के साथ, मशरूब बाजी जो इस वक्त चल रही है लाहौर की, तो वो भी रिपोर्ट हम देंगे, वो भी आज तक पहुँचाएंगे। इसके अलावा हमारे पास रिपोर्ट सईद साहब टाउनशिप वाले उनकी आई है, उनका एक कबूतर बैठा था 11:00 पे, और चेक करता हूँ क्योंकि उन्होंने कहा था मैं साथ साथ आपको पर्चा भेजता रहूँगा। तो देखते हैं उनका कोई और कबूतर निकला कि नहीं निकला, अभी की रिपोर्ट आई है या नहीं आई, चेक कर लेते हैं व्हाट्सएप अपना। देखें जी किधर किधर फिर रहा है, ऊँचा हो गया। ये तो नहीं है, तीसरा गिने में बैठा था, ये वाला तो नहीं है, ये तो खट्टे रंग है, तीसरा गिने में बैठा आती है ऊपर वाला, ये खट्टा रंग लगा वैसे, ये है नीचे वाला, ये नीचे आ गया भाई, आप वो दिखा रहे हो मुझे, मैं उसके पीछे भाग रहा हूं, हां नीचे आ गया, नहीं ये काफी नीचे आ चुका है ये, लेकिन साइड पे उड़ा तो छत पे आता है, तो फिर आपको शॉक करवा सकेंगे इसका, दूसरा छाता लगा है। उस्ताद सईद साहब जिनका ताल्लुक उस्ताद सफदर पार्टी से है, लेकिन शौक वो करते हैं उस्ताद मलिक यासर साहब की पार्टी के में बैठकर, तो उनका अभी तक जनाब एक ही बैठा है, 11 से 12 के अंदर, 11:30 से 12 के अंदर बैठा है, और अभी तक उनका और कोई रिपोर्ट हमारे पास नहीं आई। हाँ जी भट्ट साहब, हाँ जी ले आए हो, सही लग रहे हैं, चलो ठीक है, मेरी कर दे ये जी दूसरा कबूतर इनका खलीफा साजिद बट साहब, बट साहब सामने आओ जरा, बट साहब को हम कोशिश करते हैं कैमरे के अंदर आ जाए, और आ गए। अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम सलाम। खलीफा साहब कैसी तबीयत? अल्लाह का शुक्र है फर्स्ट क्लास। ठीक है ठीक है। क्या चांसेस है जनाब आज? अभी अल्लाह ताला सबके लिए अच्छा करे, हमारे लिए भी अच्छा होएगा। ये सबसे अच्छी बात, सबके लिए अच्छा करे, क्या बात है। ये नसीबों की बात होती है। बिल्कुल ऐसी है। एंड ऑफ एंड कबूतर सामने आगे नहीं बैठते, मसले बन जाते। हां पिछली बार यही हुआ ना। बिल्कुल जी। बिल्कुल ये आया असल झूठ, और कबूतर जो दूसरा बैठ गया 6:48 पे वो नहीं बैठा, दूसरा वापस गया सुबह 2:30 अगले दिन। चले कोई नहीं, गेम का हिस्सा है जी। कबूतर काफी नीचे आ चुका है जी। किस साइड पे है जी मुसलमान? अच्छा ये आ गए, ये है जी कबूतर, बड़ी स्पीड पकड़ पा लिया इसने। कितने में बैठा था? ये है जी कबूतर, और काफी नीचे है, बैठने के ही चक्कर आया इसका तो लगता है, मूड है क्योंकि चक्कर बैठने वाले ले रहा है, बहरहाल देखते हैं। कबूतर बिल्कुल नीचे है, किधर गया जी? सही साइड गया जी। अच्छा फिर ऊंचा हो गया, अरे वाह। अच्छा चीला भी वैसे काफी साथ देती है व्हाट्सएप का, मेहरबानी है, कुदरती गल है ना। जदों कबूतर आंदे ने चीला पता नहीं फड़ना, इतनी सारी इकट्ठी हो गए तो भी साढ़े अगे चढ़ गए, वो ऊंचा हो जाता है। चीला तंग भी करदी है कि नहीं? नहीं करदी, बहुत घट ने। हां बहुत ज्यादा आ जाती है, कभी तंग कर दे नहीं, वो बर्दाश्त नहीं। ये बांधे ने, ये कबूतर फिर राइट पकड़ गया,
بالکل نیچے آ گیا تھا، مجھے لگا تھا کہ بیک بیٹھنے لگا، لیکن پھر اونچا ہو گیا، کوش کالے دے نال دو گئے، وہ پرے ہو گیا ادھر ادھر ہی واپس مڑ گیا، میں نہیں لگتا کہ یہ کبوتر ہے جی، کافی ہائٹ پکڑ چکا ہے، پرسوں 3 بجے میں اتوں جاواں، ہالے کوئی نہیں پتا، اے نہیں آ گیا اپنا، نہیں ہے اپنا اچا ہے، یہی ہے نا، جی سامنے ہی ہے کبوتر، اونچا ہو گیا کبوتر، لیکن ابھی ہم کیمرہ آن رکھیں گے، ہمیں نہیں پتا کہ ہوا تیز ہے، کچھ بھی ہو سکتا ہے، کبوتر نیچے بھی آ سکتا ہے، اگر زیادہ ہائٹ پکڑ گیا تو پھر ہم فی الحال اجازت لیں گے آپ سے، لیکن ابھی کیونکہ اتنی زیادہ ہائٹ نہیں ہے، اس لیے ابھی تک ابھی ہم آن ہی رہیں گے، رکھیں گے کیمرے کو، دیکھتے ہیں کیا پوزیشن رہتی ہے، اوپر بھی کبوتر نکلے ہوئے لوگوں کے، نیچے آئیں گے تو پتہ چلے گا کس کس کا کبوتر ہے، بچ گئے دو، کیا بات ہے، کاکا جناب آج کل مشہور ہی بڑا ہے، گانے ہی بڑے مشہور نے کاکے کا، اچھا سلارا بھی کافی دیر کا لگا ہے، نیلا رنگ کی دا یار، نیلا رنگ کی دا، نیلا رنگ ادھر کیا سلارا، نظر مارنا اچھا زیادہ ہو گیا یا اتھی ہی اس پاس ہی گا جی، ادھر نہیں آیا، ادھر نہیں آیا جی، اس پاس ہی زیادہ پھٹ گیا، زیادہ اچھا ہو گیا، نظر مار لو یار، کبوتر لگتا ہے زیادہ ہائٹ پکڑ گیا ہے، یا لمبا چل رہا ہے، سب تو یار کدھر یہ بولا، یہ تو نیچے ہے، یہ تو پہلے سے نیچے، نہیں نہیں اس سے اونچا تھا، ابھی نیچے آ گیا، نہیں سامنے ہی ہے کبوتر، جی سائڈ بھی چل رہا ہے سامنے،
ਹਾਂ ਜੀ ਉੱਚਾ ਆਇਆ ਫਿਰ ਪਹਿਲੇ ਅਸੂ ਦਾ ਉੱਚਾ ਹੋ ਗਿਆ ਸੀ ਇਹ ਕਬੂਤਰ ਗਲਾਈਡ ਕਰਦਾ ਨਾ ਪਰ ਛੱਡਦਾ ਫਿਰ ਉੱਚਾ ਆਉਂਦਾ ਇਸ ਬਾਤ ਵਿੱਚ ਹਵਾ ਚੁੱਕ ਲੈਂਦੀ ਹੈ ਇਹ ਗਲਾਈਡ ਕਰਨ ਲੱਗ ਪਏ ਆ ਦੇਖਦੇ ਹਾਂ ਕੀ ਪੋਜੀਸ਼ਨ ਲੈਂਦੀ ਹੈ ਉੱਤੇ ਵੀ ਕਾਲਾ ਉਹ ਕਾਲਾ ਵੀ ਉੱਚਾ ਹੋ ਗਿਆ ਜੀ ਉਹ ਵੀ ਉੱਚਾ ਹੋ ਗਿਆ ਜੀ ਕਾਲਾ ਜਿਹੜਾ ਸੀ ਇਹ ਕਬੂਤਰ ਕਾਫੀ ਹਾਈਟ ਪਕੜ ਚੁੱਕਾ ਹੈ जगह पे आप स्क्रीन हमें नजर नहीं आ रही अंदाजे से कबूतर को कैच कर रहे हैं बहरहाल उम्मीद तो है कि कैच हो रहा है यहाँ पे लेकिन बहुत ज्यादा हाइट पकड़ चुका कबूतर नहीं जब ग्लाइड कर रहा है अब इसने हाइट पकड़नी पकड़नी है क्योंकि जब भी ग्लाइड करेगा कबूतर कंफर्म वो हाइट ही पकड़ेगा क्योंकि ग्लाइड करते हुए कबूतर ग्लाइड का मतलब जब वो पर छोड़ता है इस हवा में तो हवा उसे उठा लेती है तो यही हो रहा है काफी ज्यादा हाइट पकड़ चुका है कबूतर अगर नीचे आता है तो हम दोबारा से लाइव आते हैं जी साथ ही रहेगा आज इंशाल्लाह आपको यहाँ पे 3 बजे तक शौक दिखाएंगे उसके बाद हम उस्ताद मलिक बिलाल साहब की तरफ जाएंगे और वहां पर भी आपको शौक दिखाएंगे अभी तक जिन दोस्तों ने यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब करें फेसबुक पेज को फॉलो करें लाइक करें और इसके अलावा इंस्टाग्राम पे भी फॉलो करें हम तीनों जगह पे अपडेट देते रहते हैं जी दोबारा से जी अस्सलाम वालेकुम सब दोस्तों को इस वक्त सामने आए हुए कबूतर दोबारा से जी अस्सलाम वालेकुम सब दोस्तों को कोशिश करते हैं कि कैमरे के अंदर आ जाए अगर तो आपको दिखाए किधर है जी जा रहे हैं उत्ते भी एक बड़ी कबूतर अभी काफी ज्यादा हाइट पे है जी थोड़ा सा नीचे आते हैं तो फिर आपको दिखाते हैं लेकिन एक नीचे है कबूतरी लगा थोड़ा सा साइड पे हटी है जैसी सामने आती है आपको दिखाते हैं ये भी आ रहा है ये सामने है ना ओए ये नाल जरा कबूतर सी हो नहीं ओने नाल नाल जरा वो भी है लसन से काफी हाइट पे गया जो कबूतर नीचे आया था वो भी आया हुआ सामने लेकिन काफ़ी हाइट पे है इस वक्त आपको बता देंगे रिपोर्ट आई है वो टाउनशिप से उस्ताद सही साहब की आई है 1:58:54 पे तीसरा उनका बैठा है और उस्ताद मलिक बिलाल साहब उस्ताद मलिक आसिफ साहब छत जापान फिल्टर वाली उनके दो बैठे 2:00 पे या 1:22 पे 1:22 पे उनका दूसरा कबूतर बैठा है अभी थोड़ी देर तक हम वहीं जा रहे हैं और आपको शौक करवाते हैं वहाँ पे डायरेक्ट फिलहाल यहाँ पे कबूतरी नीचे आई हुई है एक थोड़ा सा ऊंचा है कबूतर जो अभी नीचे आके वापस गया वो ऊंचा है तो कोशिश करते हैं जैसे ही कैमरे की आँख में आते हैं आपको उनका थोड़ा शौक करवाएं जाने से पहले यहाँ से यहाँ पे करके यहाँ पे करके आया लेकिन अभी काफ़ी हाइट पे है कबूतरी किधर गई है सूरज उड़ गई है शायद सूरज सीधा पड़ता है ए किधर है गुजर का है फैसल गुजर का कबूतरी उची हुई है उ
یار کیمرا آن کرنے کبوتر اچھی ہو جاتے ہیں زیادہ کبوتر کافی نہیں آئی تھی ایک دم پھر اچھی ہوئی کبوتر اپنا جی بٹ صاحب اے سامنے دیکھنا ذرا یہ منع کرو یار گڈے والے چھاتی اڑائی جانا لا لا یا لما کر توڑی دی ڈر ڈول بلا نے پڑ لی چلو سائڈ کروا دو اے کبوتری ادھر ادھر پیچھے تڑے چیٹے پلے والی چیٹی ہے نا ہے جی کافی اچھی ہو گئی ہے جی کبوتری تو یہ بھی بہت اچھی ہو گئی ہے جی استاد نوید اٹلی یار زیادتی کی تھی بچے نا تھی یہ سامنے کی ہلو الحمد للہ جی الحمد للہ حکم جی کہڑی جگہ تے چاہیے جی کھاری چلو دیکھنے ایک بندہ ہے جی وہ فارغ ہوا ویلا ہوا تو نمبر دے دیں گے واٹس ایپ کرنا رابطہ کر لے بندہ اچھا ہے جی تسلی والا ہے اور اچھا بندہ ہے اور ایک لاہور کی نامی گرامی چھت پہ کافی سال محبتی کر بھی چکے ہیں تو ڈیٹیل پھر وہ تمہیں دس دے گا جی وہ جی وہ ویلا ہوا تو پھر تمہیں رابطہ کر دے ویلکم کوئی ایسی گل نہیں بھی شام شام تک میں ان شاء اللہ تعالیٰ پتا کرنا ان شاء اللہ تعالیٰ جس جی ویلا ہوا تمہیں رابطہ السلام علیکم ہاں جی بٹ صاحب بٹ صاحب کوئی بندہ ہے اپنے کو اعتباری بندہ ہوئے کھاری ماحول چاہیے یار کبوتری دیکھو ذرا کہاں پہ ہے ہاں یہی ہے نا میں یہی دکھا رہا تھا یہ تو کافی ہائپ پکڑ لی ہے بہت ہائپ پکڑ ہاں جھوٹ ہو گیا لے جی کبوتر کافی ہائٹ پکڑ چکے ہیں دوبارہ سے تو کوشش تو تھی کہ آپ کو جانے سے پہلے یہاں پہ شاک کروایا جائے لیکن مشکل ہو گیا کیونکہ کبوتری کافی زیادہ ہائٹ پکڑ چکی ہے تو جیسے ہی ہم استاد ملک بلال صاحب کی چھت پہ پہنچتے ہیں تو دوبارہ سے لائیو آتے ہیں اور آپ کو جناب وہاں سے شاک کرواتے ہیں یہاں کی رپورٹ بھی ہمیں ملتی رہے گی جیسے جیسے رپورٹ ملتی جائے گی ویسے ویسے آپ کو ادھر کی رپورٹ بھی ہم دیتے رہیں گے ساتھ ہی رہے گا جائیے گا کہیں نہیں استاد ملک بلال صاحب استاد ملک آصف صاحب چھت جاپان فلٹر والی وہاں پہ ہم جا رہے ہیں اور وہاں پہ جا کے آپ کو شاک دوبارہ سے کرواتے ہیں اسی چینل اسی پر فیس بک پیج پر جن دوستوں نے ابھی تک فیس بک پیج کو جو ہے وہ لائک نہیں کیا اسے لائک کریں اور فالو بھی کریں تاکہ جیسے ہی ہم لائیو آئیں آپ کو اسی وقت ویڈیو مل سکے اس کے علاوہ یوٹیوب چینل کو سبسکرائب لازمی کریں اور انسٹاگرام پہ بھی فالو کریں ہمیں تینوں جگہ پہ ہم اپڈیٹس دیتے رہتے ہیں ان شاء اللہ تعالیٰ آپ سے ابھی تھوڑی دیر تک ملاقات ہوتی ہے دوبارہ سے اپنا بہت سا خیال رکھیے گا اس چینل کا بھی اللہ حافظ